अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, शाहजी एयर गन्स की जानिब से एक और नई और मालूमाती वीडियो के साथ मैं हूं सैयद अमीर हुसैन शाह और उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फजल व करम से आप भी बखैर व आफियत होंगे। तो दोस्तों, आप दोस्तों से गुजारिश है कि जिन भाइयों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट में मुझे ज़रूर अपने नेक आरा से मुस्तफ़ीद फरमाइएगा। तो दोस्तों, जल्दी से आते हैं अपनी असल वीडियो की तरफ। तो आज हमारे पास जो गन है वो है डियाना 34 मॉडल, डियाना 34 क्लासिक, डियाना 34 क्लासिक। तो दोस्तों, इसका मसला ये बना है कि ये इसका जो सेफ्टी लॉक है, ये देखें, ये टूट गया है, ब्रोकन, ये टूट गया। ये क्यों टूट जाता है? हमारी लापरवाही कि हम ये चूंकि देखें नाजुक सा है, हम गलती से इसके साथ ज़बरदस्ती करते हैं। ये सिल्वर का बना होता है तो ये जल्दी टूट जाता है। कभी हमारे हाथ से टूटता है, कभी हमारे कपड़ों के साथ फंस कर ऐसे खिंचाव लगता है तो ये टूट जाता है। तो दोस्तों, खोलते हैं इसको और इसको रिपेयर करके आपको दिखाते हैं कि इसको हम मुरम्मत कैसे कर सकते हैं, क्योंकि इसके बगैर हमारा फेयर नहीं हो सकता है। लॉक जब तक ठीक काम ना कर रहा हो तो गन लॉक तो हो जाती है, ऑटोमेटिक लॉक है, इसका लॉक हो जाती है। अनलॉक करने के लिए फिर हम माचिस की तीली या किसी और चीज़ से इसको प्रेस करते हैं और फिर फेयर करते हैं। तो ये जुड़ा हुआ होना चाहिए। इसको हम जोड़ते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरह जोड़ते हैं, मजबूत किस तरह होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये लें। ये देखें दोस्तों, ये यहाँ से टूटा हुआ है। ये ट्रैगर T06 है। कौन सा? T06। ज़्यादा टाइट नहीं कर देना है वरना ये टूट जाएगा। बेटा ये मुझे गाइड करना, राइट लेफ्ट, आगे पीछे, अपनी तरफ रखूं, क्लोज से दिखाएं। ये जो चारों साइडें बन रही हैं इस तरह, देख रहे हैं आप, इनका सेंटर होना चाहिए जहां आपने सुराख लगाना है। पहले बारीक सुराख लगाएं, फिर इसको खुला करेंगे हम थोड़ा सा। कटिंग है, थोड़ा सा ले आए बेटा।
अगर ये गुम हो गया हो, अगर ये गुम हो गया हो तो आप अच्छी सी प्लास्टिक लेकर उसके अंदर सुराख लगाएं, इसी तरह चूड़ी निकालें और इस पर टाइट कर दें। इधर से इसको काट कर इस पे टाइट कर दें, इतना लंबा रख कर इस पर टाइट कर दें, फिर उसी को इसके मुताबिक रगड़ लें, बेहतरीन बन जाता है, वो भी बेहतरीन बन जाता है। अगर ये गुम हो गया हो तो, अगर ये मिल गया हो तो उसी को हम इसके अंदर बिठा कर बराबर करके साइडों से रगड़ कर फिर हम बनाते हैं। आगे आप देखते रहना। दोस्तों अब ये मजबूत हो गई है, ये देखा नहीं गिर रही है, टूट नहीं रही है, कुछ भी नहीं हो रहा, इसको सपोर्ट मिल चुकी है। लेकिन इसको मज़ीद मजबूत करने के लिए, ताकि फॉरएवर हो, काम जब करें तो फॉरएवर हो, वो दोबारा उसमें कमी बेशी ना हो, तो उसके लिए क्या करते हैं कि हम इसमें कॉक का इजाफा करते हैं। ये जो इसमें होता है, पैकिंग में होता है वो वाला, आप देखें आज ये चीज़ भी आपको पता चल जाएगा ये कौन सी चीज़ होती है। ये चीज़ होती है, वो भाग रही है कहाँ। ये दूसरी एल्फ़ी मंगवाई है, वो एल्फ़ी कोई अच्छी नहीं थी, काम नहीं कर रही थी मेरी मर्ज़ी के मुताबिक। ये ठीक है, गुजारा कर रही है। अब इसको धूप लगवाते हैं थोड़ी देर के लिए। दोस्तों अब ये खुश्क हो गया है, अब इसको इस बारीक रेती से हम साफ़ करेंगे ताकि नज़र ना आ सके कि हमने इसको रिपेयर किया है। तो ये तैयार हो गया, आपने देखा है, ये बेहतरीन फिट हो गया है। अब इसको हम क्या करते हैं, कलर करते हैं। ये देखें, ये जो छोटे छोटे कलर होते हैं ना, ये इसी तरह कर लिया, ये बेदा हो जाएगा इंशाल्लाह। ठीक हो गया, ये अब फिट करते हैं। ये अपनी जगह पर ठीक हो गया है। अब ये देखें करीब से आप, तो उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपने नेक आराह से ज़रूर नवाजते रहिएगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जब तक अगली वीडियो नहीं आती। अल्लाह हाफिज़।